भीषण गर्मी का सितम जारी। एक तरफ पारा लोगों को झुलसा रहा है तो दूसरी तरफ बिजली कटौती ने लोगों को हाल बेहाल कर दिया है, जिसके चलते लोग बिजली विभाग के खिलाफ अनोखा प्रदर्शन भी कर रहे हैं। गर्मी के प्रकोप से इंसान बेबस हो चुका है। बढ़ता पारा इंसान से लेकर बेजुबानों के लिए आफत बना हुआ है और ऊपर से बिजली की बेइंतहा कटौती लोगों को रुला रही है। खैर, बढ़ते पारे को तो काबू नहीं किया जा सकता है, लेकिन सिर पर कूलर लेकर प्रदर्शन करके बिजली की समस्या शायद दूर की जा सकती है। इसी सोच के साथ बांदा के लोग सिर पर कूलर लेकर निकल पड़े और कलेक्ट्रेट पहुंचकर नारेबाजी के साथ प्रदर्शन शुरू कर दिया। दरअसल ये बुंदेलखंड के इंसाफ सेना के लोग हैं जो बिजली और पानी की समस्या से परेशान हैं। घंटों की बिजली कटौती इस गर्मी में लोगों का जीना हराम कर दे रही है और ऊपर से पानी की समस्या ने लोगों को परेशान किया हुआ है। नारेबाजी करते हुए इंसाफ सेना के लोगों ने कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया और मुख्यमंत्री के नाम का ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। इसके बावजूद भी जनपद बांदा में लोग